और एक बहुत कॉमन जो सिम्टम होता है बड़े होने का या फिर मैच्योर होने का, वो ये होता है हम चीजें भूलने लगते हैं। तो बस इस जो कविता है उसका टॉपिक यही है कि चीजें भूलने लगा हूं। तो मैं शुरू करता हूँ। हकीकत और यादों के बीच झूलने लगा हूं मैं। हकीकत और यादों के बीच झूलने लगा हूं मैं। बड़ा हो गया हूं ना, चीजें भूलने लगा हूं मैं। मेरे बचपन में एक बक्सा था मेरे पास। था वो थोड़ा आम सा, पर मेरे लिए था खास। रह रहकर उस बक्से में मैं अपने सपने भरता था। ख्वाहिशें तमन्नाएं सारी उसी में डाला करता था। मैं आगे क्या करूंगा, बड़ा होकर क्या बनूंगा, मैं किस हद तक जाऊंगा, मैं किस हद पर मरूंगा, मैं क्यों हवा में तैरूंगा, मैं क्यों चांद तक जाऊंगा, आसमान से तोड़कर मैं कितने तारे लाऊंगा। लिखकर सब कुछ पर्चों में डाल दिया था बक्से में। फिर एक दिन मैं खो गया दुनिया के एक नक्शे में। जाते हुए मुझको वो खिड़की से झांकता रह गया। मेरे सपनों का पिटारा मेरी राह ताकता रह गया। सपनों का पिटारा देखता रहा, सपने मेरे वापस आने के। पर भूल गया मैं रास्ते सारे घर लौट कर जाने के। क्योंकि घर और दुनिया के बीच झूलने लगा हूं मैं। बड़ा हो गया हूं ना, चीजें भूलने लगा हूं मैं। वो बचपन भी कितना नादान हुआ करता था। कुछ भी कह देना बड़ा आसान हुआ करता था। रॉकेट को उड़ाकर चांद पर ले जाऊंगा, अंतरिक्ष से ढूंढकर एलियंस को लाऊंगा। मैं जहाज को उड़ाकर बादलों में ले जाऊंगा, उसमें दुनिया को बिठाकर दुनिया में घुमाऊंगा। मैं करके कई सर्जरी दुनिया को बचाऊंगा। मैं दुनिया में दूसरा ताजमहल बनाऊंगा। पर क्या पता था निकलूंगा मैं दुनिया में एक आस लेकर। दूर दूर तक भटकूंगा, पर नौकरी की तलाश लेकर। सोचा था मैं तैरूंगा अपने सपनों की नाव में। क्या पता था बह जाऊंगा वक्त के बहाव में। ले गई बहाकर मुझको सपनों से दूर एक धार कहीं। जाने कहाँ गिरा दी मैंने रास्ते में पतवार कहीं। अब इस कोने से उस कोने तक झूलने लगा हूं मैं। बड़ा हो गया हूं ना, चीजें भूलने लगा हूं। बचपन का वो चंचल मन दुनिया को कम जानता था। नादान था वो पगला, सबको अपना मानता था। द्वेष घृणा बैर नफरत कहाँ पता थे ये सब बात। जो भी आता मिलकर जाता, एक से थे सारे जज्बात। दोस्त परिवार रिश्तेदार सबके मैं करीब हूँ। सोचता था कभी मैं कितना खुश नसीब हूँ। पर मिल गए धीरे से मुझे सवालों के जवाब भी। हटा दिए वक्त ने कई चेहरों से नकाब भी। बढ़ने लगी उम्र तो तकरारें भी बढ़ने लगी। धीरे धीरे चारों ओर दीवारें भी बढ़ने लगी। नफरत से पनपे रिश्तों को निभाना भी कम कर दिया। जिस जिससे प्यार है उससे जताना भी कम कर दिया। रिश्ते सारे वक्त के हाथों मिटने को मजबूर हुए। भूल गया मैं कितने ही अपने मुझसे दूर हुए। प्यार और तकरार के बीच झूलने लगा हूं मैं। बड़ा हो गया हूं ना, चीजें भूलने लगा हूं। आज एक अरसे बाद घर में अपने लौटा हूँ। वक्त भी हैरान है कि घर में अपने लौटा हूँ। भूल कर तमाम जिम्मेदारी सारी शोहरत आज मैं बैठा हूँ। लेकर वक्त से दो पल की मोहलत आज मैं बैठा हूँ। बीते हुए बचपन का सारा नजारा मेरे सामने है। धूल लगा मेरे सपनों का पिटारा मेरे सामने। जंग लगी आंखें उसके इंतजार में सूज गई। खोला मैंने बक्सा मानो किलकारी गूंज गई। राख मिले वो पर्चे सारे सपनों की तैयारी के। खा गया उनको सारे दीमक जिम्मेदारी के। जाने क्या गुनाह हुआ अनजाने में मुझसे ही। किस कारण मजबूर हुआ पूछ रहा हूँ खुद से ही। खो गया था मैं इस दुनिया के तमाशों के बीच। खोज रहा हूं अब खुद को मैं सपनों की लाशों के बीच। खो गया मैं किस मोड़ पर इन सपनों को खोया था। जाने कितनी उम्मीदों से मैंने इन सबको संजोया था। उम्र और ख्वाहिशों के बीच झूलने लगा हूं। भूल गया हूं ना, बड़ा हो गया हूं ना, चीजें भूलने लगा। थैंक यू। अमेजिंग अमेजिंग आशुतोष। आशुतोष एक्चुअली इज सर, ए सर। मैंने यस। मैंने इसकी तैयारी नहीं की थी, तो कहीं कहीं पर मैं थोड़ा सा अटक गया। अरे नहीं नहीं, कहीं भी नहीं, कुछ भी नहीं।
He is an amazing talent. At this young age, the kind of poetries and stories he writes and the way he narrates, I mean, it's quite amazing. थैंक यू सर. Nivedita? Yeah, okay. Yeah, I completely agree. I mean, it was so nice. And you have a great, narration technology as well as you write well. बहुत अच्छे. Very nice. थैंक यू. मैत्री जी? हाँ, बहुत बढ़िया लगा. और मतलब जो है ना, सच्चाई है, सबकी जिंदगी की कहानी यही है. बहुत अच्छा लगा. Parna? थैंक यू मैम. Yeah, I hadn't heard Ashutosh's poetry like this. ये पहली बारी मैं सुन रही हूँ और I hope this doesn't come across as a criticism. मैंने सिर्फ गाना ही सुना था, लेकिन पोएट्री आपका इतना पक्का है, मतलब it is so good कि गाना से ज्यादा मुझे पोएट्री पसंद आई. Honestly बता रही हूँ. You are a very good singer, लेकिन I think पोएट्री में आपने एकदम कमाल जान डाल दिया है. जैसे मैत्री जी ने बताया, सबकी कहानी बताई है आपने, जिसमें I think किसी भी पोएट की सार्थकता यही होती है कि वो कितने लोगों की कहानी अपने पोएट्री में बता पाते हैं. And I really enjoyed it. I think you should do this a lot more. मतलब बेशक गाने गाते रहिए, that is also a skill, but poetry, people will lose something if you do not write. Miss कर जाएंगे लोग, तो इसको बंद मत करिए. श्योर मैम. थैंक यू. राकेश जी? आशुतोष, आपकी पोयम का टाइटल बहुत ही मजेदार था, भूलने लगा हूं मैं. एक्चुअली भूलना बहुत जरूरी है. लाइफ के एक्सपीरियंसेस कई बार इतने बिटर और खराब होते हैं, यदि आप उसको भूल नहीं पाएंगे तो आप नॉर्मल जिंदगी नहीं जी पाएंगे. इसलिए भूलने लगे हैं तो बहुत अच्छी बात है. मैं तो कहता हूँ अच्छी बात है, भूलना चाहिए. बैड एक्सपीरियंस को भूल के आगे बढ़ते जाना चाहिए. और आपकी पोएट्री ऐसा लग रहा था जैसे फ्लैशबैक में पूरी जिंदगी की एक जर्नी चल रही है, उसको हम रिलेट कर पा रहे हैं अपने साथ में. और इतने सिंपल वर्ड्स में इतने भावपूर्ण पोइट्री है आपकी. आप एक बहुत ही मैच्योर्ड पोएट है, मैं यही बोलूंगा. और आपकी पोएट्री बहुत शानदार थी. आई रियली एंजॉयड. थैंक यू. थैंक यू सर. ओनिजा? यस सर, ऐसे तो मैंने आशुतोष की बहुत सारी पोएम सुनी है. लास्ट वीक मतलब वो हमें 90s किड की याद दिला रहे थे, और इस वीक इट वाज अ कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन. वो जो लाइन आशुतोष तुमने एंड की बोली ना, मतलब ऑब्वियसली ऑल द लाइंस वर टू गुड, बट वो जो सेकंड लास्ट पैराग्राफ में वो जो अपने इनोसेंट जो एज होती है जिसमें हमें कुछ पता नहीं होता कि रिश्तों का क्या मतलब होता है, फिर व्हेन यू गेट टू लर्न अबाउट द एग्जैक्ट मीनिंग्स, हाउ टू डील विद रिलेटिव्स, वो जो सेल्फ रियलाइजेशन वाला पार्ट था ना, वो लाइंस बहुत ही प्यारी थी. आई जस्ट लव्ड. एंड जैसे सबने कहा, आप तो पोएट है ही, और सबसे बेस्ट आपका टैलेंट यही है कि आपकी पोएट्री तो वैसी हमेशा अच्छी होती है. आई लव दैट. थैंक यू. Thank you, Thank you, Ashutosh. everyone. Thank you so much.